कफ हो रहा है और आप चाय पे चाय पिए जा रहे हो। बस टुडे वी नीड टू टॉक। देखिए, आई नो चाय इज़ एन इमोशन, बट ड्यूरिंग कफ टू मच चाय इज़ एक्चुअली मेकिंग योर थ्रोट वर्स। गर्मा गर्म चाय कंफर्ट तो देता है, बट फिर क्या? चाय के अंदर ना टैनिन्स होता है। टैनिन्स आपके थ्रोट को ड्राई कर देता है और इसकी वजह से होता है थ्रोट में इरिटेशन। एंड जो आपकी खिचखिच वाली खांसी है वो फिर बढ़ जाती है और आप और ज़्यादा खांसने लग जाते हो। फिर उसके लिए और चाय लेते हो और ये साइकिल चलता रहता है। 1 or 2 cups आर फाइन, बट ऑल डे चाय ड्यूरिंग कफ, दैट्स अ कंप्लीट नो. Small change, big relief. You can try this.